जय प्रकृति। दोस्तों, गर्मी का मौसम आ रहा है। इस गर्मी के मौसम में वनों में रहने वाले जीव जंतु और पेड़ पौधों को जीवन बचाने और जीने के लिए संघर्षों में इस समय बड़ा इम्तिहान देना पड़ता है और इस चुनौती को और भयानक रूप देती है इस समय जंगल में लगने वाली आग। मैं राजेंद्र सिंह चौहान, फॉरेस्ट रेंजर, आप सभी से हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं कि जंगल में आग ना लगाए तथा आग से उन्हें बचाए। 24 घंटे वनों की सुरक्षा में लगे हमारे ग्रीन सोल्जर से भी अपील करता हूं कि वनों को आग से बचाने के लिए और अधिक सजग रह के कार्य करें। धन्यवाद। जय हिंद।